इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इस मैसेज के मिजाज को थोड़ा सा और बल्क करना चाहता हूँ। एक ऐसे शायर को दावत कलाम देने जा रहा हूँ जिस पर रसाई अदब में एक मकाम है, और गजल के हवाले से भी, बरसियों के हवाले से भी, नहों के हवाले से भी, नज्म के हवाले से भी, आज़ाद नज्म के हवाले से भी, और उनकी शायरी का ये मिजाज है कि सिर्फ हिंदुस्तान की नहीं बल्कि हिंदुस्तान की तनावों को छीनता हुआ फिर उन्हें हिंदुस्तान में पूरी मोहब्बत के साथ इसी तरीके से सुना जाता है जिस तरीके से उसे अपने वतन में सुना जाता है, उसे दिल्ली में सुना जाता है, उसे लखनऊ में सुना जाता है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम जनाब मीर नज़ीर बाग़री साहब से तशरीफ लाएं और अपने कलाम से सामईन को नवाजें। मतलब पेश करता हूँ कि जंग के सीने में जब सुलह का डर बैठ गया, ये बैठना मन बताते हैं कि जंग के सीने में जब सुलह का डर बैठ गया फिर जिगर थाम के हर बानी शर बैठ गया। जंग के सीने में जब सुलह का डर बैठ गया फिर जिगर थाम के हर बानी शर बैठ गया फिर जिगर थाम के हर बानी शर बैठ गया। और ये ख़ास तौर से साहिबान नज़र उलमा से बात चाहूँगा, इस शेर पे नज़र करता हूँ कि हो गई जेर हुकूमत भी कलम के नीचे। सुनिएगा शेर, हो गई जेर हुकूमत भी कलम के नीचे, हर शर्तों के जो उठे तो जबर बैठ गया। हो गई जेर हुकूमत भी कलम के नीचे, हो गई जेर हुकूमत भी कलम के नीचे, हर शर्तों के जब उठे तो जबर बैठ गया। हर शर्तों के जब उठे तो जबर बैठ गया। अब ये शेर सुनिएगा खास तौर से कि अपना हक जान के पेटे ने उतारा उसको, अपना हक जान के पेटे ने उतारा उसको, कोई भी बाप के मिंबर पे अगर बैठ गया। अपना हक जान के पेटे ने उतारा उसको, हक जान के पेटे ने उतारा उसको, अपना हक जान के जान के बेटे ने उतारा उसको, कोई भी बाप के मिंबर पे अगर बैठ गया। अपना हक जान के बेटे ने उतारा उसको, कोई भी बाप के मिंबर पे अगर बैठ गया। खून जब जुल्म की दीवारों में पैवस्त हुआ, खून जब जुल्म की दीवारों में पैवस्त हुआ, इतनी कमजोर थी बुनियाद के घर बैठ गया। खून जब जुल्म की बुनियादों में पैवस्त हुआ, खून जब जुल्म की बुनियादों में पैवस्त हुआ, इतनी कमजोर थी बुनियाद के घर बैठ गया। अब ये शेर खास तौर से बस दुआ चाहता हूँ, मुलाजा फरमाइए, अर्ज करता हूँ कि चांद तारों ने नज़र उसकी उतारी होगी। भाई ये तवज्जो सुनिएगा शेर ये कि चांद तारों ने देखिए बैठ गया, कहीं भागेगा नहीं, आपको बिल्कुल सही लगेगा बैठ गया पूरा मनकबत के अंदर कि चांद तारों ने नज़र उसकी उतारी होगी, नूर के कांधों पे जब नूर नजर बैठ गया। चांद तारों ने नजर उसकी उतारी होगी, चांद तारों ने नजर उसकी उतारी होगी, नूर के कांधों पे जब नूर नजर बैठ गया। चांद तारों ने नजर उसकी उतारी होगी, नूर के कांधों पे जब नूर नजर बैठ गया, नूर के कांधों पे जब नूर नजर बैठ गया। मुलाजा फरमाए जंग करने की इजाज़त तब मिली गाजी को, जंग करने की इजाज़त तब मिली गाजी को, दिल में तूफान तो उठा था मगर बैठ गया। जंग करने की इजाज़त तब मिली गाजी को, जंग करने की इजाज़त तब मिली, जंग करने की इजाज़त तब मिली गाजी को, दिल में तूफान तो उठा था मगर बैठ गया। अब दूसरा शेर भी मौला के हवाले से हो गया, नजर करता हूँ कि जंग करने की इजाज़त तो मिली गाजी को, दिल में तूफान तो उठा था मगर बैठ गया, अब निकाले से न निकलेगा जिगर के बाहर। मुलाजा अब निकाले से न निकलेगा जिगर से बाहर, तीर अब्बास की नजरों का जिधर बैठ गया। अब निकाले से न निकलेगा जिगर के बाहर, तीर अब्बास की नजरों का जिधर बैठ गया।
अब ये मख्ता मुलादा फरमाइएगा, सब पूरा समझ में आ जाएगा। पूरा नजर करता हूँ मैं, क्या नजीर अब ये दुआ मांगो खुदा खैर करे। अब नजीर ए नजीर अब ये दुआ मांगो खुदा खैर करे, पहले दिल बैठता था आज जिगर बैठ गया। अब नजीर इसकी दुआ मांगो खुदा खैर करे, अब नजीर इसकी दुआ मांगो खुदा खैर करे, उसकी उतारी होगी, चांद तारों ने नजर उसकी उतारी होगी, नूर के सीने पे जब नूर के कांधों पे जब नूर नजर बैठ गया, नूर के कांधों पे जब नूर नजर बैठ गया, हो गई जेर हुकूमत भी कलम के नीचे, हो गई जेर हुकूमत भी कलम के नीचे, हर्फ शर्तों के जो उठे तो जबर बैठ गया, हर्फ शर्तों के जब उठे तो जबर बैठ गया। अपना हक जान के बेटे ने उतारा उसको, अपना हक जान के बेटे ने उतारा उसको, कोई भी बाप के मिंबर पे अगर बैठ गया। अपना ऐब नजीर इसकी दुआ मांगो खुदा खैर करे, पहले दिल बैठता था आज जिगर बैठ गया। तामील हुक्म में दो तीन शेर पढ़े देता हूँ, इस हुक्म हुआ था इमाम असर अलैहिस्सलाम के हवाले से, बहुत मनखबत थी मेरी है। नजर करता हूँ कि मेरी आंखें हैं ना अब उनमें असर जिंदा है, मेरी आंखें हैं ना अब उनमें असर जिंदा है, तेरे दीदार की खातिर ये नजर जिंदा है। मेरी आंखें हैं ना अब उनमें असर जिंदा है, मेरी आंखें हैं ना अब उनमें असर जिंदा है, तेरे दीदार की खातिर ये नजर जिंदा है, तेरे दीदार की खातिर ये नजर जिंदा है, मेरी आंखें हैं ना अब उनमें असर जिंदा है, तेरे दीदार की खातिर ये नजर जिंदा है। बेघरी का मुझे एहसास भला क्यों होगा, बेघरी का मुझे एहसास भला क्यों होगा, मेरे रहने के लिए जब तेरा घर जिंदा है। बेघरी का मुझे एहसास भला क्यों होगा, बेघरी का मुझे एहसास भला क्यों होगा, मेरे रहने के लिए जब तेरा घर जिंदा है, मेरे रहने के लिए जब तेरा घर जिंदा है। अब शेर सुनिएगा, इंतज़ार, बस ये दो शेर हैं इसके आखिरी। अब बस यहाँ एक साहब ने हुक्म किया था इसलिए पढ़ रहा हूँ, वरना बात वहीं तमाम हो गई थी कि इंतज़ार इसलिए करती है हर एक सांस मेरी, इंतज़ार इसलिए करती है, ये सबकी तरफ से है, बस कह मैं रहा हूँ शेर है सब, ये आपका शेर अकेला, क्या इंतज़ार इसलिए करती है, दावा दलील के साथ है, इंतज़ार इसलिए करती है हर एक सांस मेरी, मेरे दिल में तेरे आने की खबर जिंदा है। इंतज़ार इसलिए करती है हर एक सांस मेरी, इंतज़ार इसलिए करती है हर एक सांस मेरी, मेरे दिल में तेरे आने की खबर जिंदा है, मेरे दिल में तेरे आने की खबर जिंदा है। ये दो आखिरी शेर इसके अलग से हो गए थे। नजर करता हूँ मैं कि सर उठाए कोई जालिम तो उठाए कैसे, अभी देखा कभी उधर भाग गए कभी उधर चले गए, कभी ये मुलादा फरमाए कि सर उठाए कोई जालिम तो उठाए कैसे, जुल्म के सीने में अब्बास का डर जिंदा है। सर उठाए कोई जालिम तो उठाए कैसे, जुल्म के सीने में अब्बास का डर जिंदा है। बस आखिरी शेर सहमत तमाम के जो है खामोश बस एक लाश ही समझो उसको, सुनिएगा, जो है खामोश बस एक लाश ही समझो उसको, नामे हैदर पे वो बोलेगा अगर जिंदा है। जो है खामोश बस एक लाश ही समझो उसको, जो है खामोश बस एक लाश ही समझो उसको, नामे हैदर पे वो बोलेगा अगर जिंदा है। एक सवाल पढ़िए आज करता हूँ, अजब अंदाज से वो जंग बेतलवार करता है, अजब अंदाज से वो जंग बेतलवार करता है, वो बचता ही नहीं जिस पर नजर का वार करता है। अजब अंदाज से वो जंग बेतलवार करता है, वो बचता ही नहीं जिस पर नजर का वार करता है। उठाकर लाई थी कांधों पर जिसको ज़ैनब मुस्तर, उठाकर लाई थी कांधों पर जिसको ज़ैनब मुस्तर, हर एक बीमार को अच्छा वही बीमार करता है। उठाकर लाई थी कांधों पर जिसको ज़ैनब मुस्तर, उठाकर लाई थी कांधों पर जिसको ज़ैनब मुस्तर, उठाकर लाई थी कांधों पर जिसको
हर एक बीमार को अच्छा वही बीमार करता है। ये दुनिया बस खुशी को अपने सीने से लगाती है। भाई सुनिएगा शेर, ये दुनिया बस, इन्होंने मेरा तारुफ गजल के हवाले से कहा था, अब शेर सुना रहा हूँ आपको। ये दुनिया बस खुशी को अपने सीने से लगाती है, बस एक रूमाल ज़रा आंसुओं से प्यार करता है। ये दुनिया बस खुशी को अपने सीने से लगाती है, ये दुनिया बस खुशी को अपने सीने से लगाती है, ये दुनिया बस खुशी को अपने सीने से लगाती है, बस एक रूमाल ज़रा आंसुओं से प्यार करता है, बस एक रूमाल ज़रा आंसुओं से प्यार करता है, बस ये दुनिया बेकसों को और भी बेकस बनाती है। सुनिए भाई शेर, ये दुनिया बेकसों को और भी बेकस बनाती है, मगर शब्बीर हर मजबूर को मुख्तार करता है। ये दुनिया बेकसों को और भी बेकस बनाती है, ये दुनिया बेकसों को और भी बेकस बनाती है, मगर शब्बीर हर मजबूर को मुख्तार करता है। मैं आखिरी शेर जिसके लिए हुक्म हुआ नजर करता हूँ, भला उसकी नजर में क्या खिलाफत क्या खलीफा हो, भला उसकी नजर में क्या खिलाफत क्या खलीफा हो, अरे खुदा कहते हैं उसको